हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मेरा दिन शुरू होने से पहले मैं फ्रेश हो जाता हूँ, उसके बाद गर्म पानी पी लेता हूँ। तो मैंने आलू बॉईल किया, सोचा मैंने आज आलू का ऑमलेट बनाऊँ, तो मैं ये अंडा घोल रहा हूँ। उसके बाद मैंने ग्रीन सलाद भी रेडी कर दिया, तो मैं ग्रीन सलाद भी खा लेता हूँ सुबह सुबह। तो मैंने आलू स्मैश किया, उसके बाद मैं अंडे के साथ घोल लिया। तो मैंने फ्राई पैन में तेल डाला और मेरा ऑमलेट रेडी हो चुका है। तो गाइस, ये मेरा ब्रेकफास्ट सुबह का रेडी हो गया। तो मैं क्या कर रहा हूँ, ऑलवेज वेरी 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 टेस्टी, वेरी वेरी गुड गाइस। सो यू गाइस ऑल्सो ट्राई। आप लोग को भी मज़ा आ जाएगा गाइस, कसम से मज़ा आ जाएगा। ट्राई करो, बनाने में बहुत आसान है। ठीक है गाइस, ओके, thank you for watching guys. Don't forget to subscribe my videos. Please like and subscribe. Bye bye guys.